inspiration was there. There was geometry questions were there. पेपर देखे हैं आप, बता पाएंगे कैसा डिफिकल्टी लेवल रहा? थोड़ा सा कितनी तैयारी की? कोई बात नहीं, जो भी किया किस तरह के क्वेश्चन ज़्यादा थे? क्वेश्चंस तो कैलकुलेटिव थोड़े ज़्यादा थे और बाकी पिछली बार से आसान था, हार्ड था? बार का दिया ही नहीं मैंने पिछली बार का, कोई 10 ईयर दिया हो प्रीवियस ईयर? हेलो एक्सक्यूज मी, कैन यू प्लीज कम? मुश्किल नहीं था, इजी ओके इजी लगा सकते हैं, लेकिन थोड़ा कैलकुलेटिव था। आई एम फ्रॉम टॉप रैंकर्स एसएससी ट्यूब, और हाउ वाज द लेवल, हाउ वाज द पेपर, कैन यू प्लीज इलैबोरेट? जस्ट पुट इट इन द ईयर। See, I was not too much prepared for the exam, but as per what I did, I think the paper was moderate in difficulty. It was not too difficult. There were questions which were quite difficult and quite lengthy to calculate, but there were also questions which were too easy and too, like far too easy to be found in an exam of this level. So I think the paper was balanced evenly. How was the DI? DI was decent, but because the questions were already spread out in the different manner, okay. It becomes difficult because every time you see a DI, you have to calculate all the data again. So I think that's a issue which should be taken up with the commission, but I don't think they take any view of it. Other than that, I think the paper was a moderate difficulty. It was not. So, what is your advice for the students for the next 2 days who are going to come? Speed. If you don't have speed, it's going to be really difficult for you. If you have good speed, you can easily tackle around 80 to 85 questions, which I think should be, if you have fair enough accuracy, you should be good enough to clear the exam for the next year. Okay, and what is your strategy for English now? My strategy for English is I never go for studying the rules. Okay. Always. So you always go for reading section or comprehending the thing. Yes. Comprehend English much better and, if you go through novels. And go through the gut feeling and hunch, I think. Okay. So, because reading rules and going through the rules can only mess up your mind. There are far too many. There is one student asking, what is the level of trigonometry question, if you can determine? Trigonometry, I think there are most of the questions are formula based questions. If you know your properties, you can easily tackle the questions. Okay. And what is your background? Are you BTech student? I am a BTech student. Okay. I cleared my exam in 2017 and now I am posted in Karnataka. So one of the students is asking this. Okay. I'm posted in Department of Post in Karnataka. Oh my God. So you are selected one. Okay. Yes. Thank you so much. Thank you so much. What is the level of the exam? I find it very calculative. You find it very calculative. So average अगर देखें तो किस क्वेश्चन में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन थे अगर देखा जाए तो? Basically एडवांस का पोर्शन ज़्यादा था, जो अरिथमेटिक था वो कैलकुलेटिव था जितना था। अच्छा एक बात बताओ, पिछली बार से जो मॉक टेस्ट किए या 11, 12, 13 सितंबर को जो पेपर आया था उससे आसान था या उससे हार्ड था? उससे हार्ड लगा, जैसे उसमें मेरी एवरेज गई थी 75-80 की क्वेश्चंस अटेम्प्टेड की, इसमें हाउ मच यू अटेम्प्टेड? 60 ओनली। इट इज ओनली बिकॉज स्पीड और द लेवल ऑफ क्वेश्चन एंड द इनिशियल एंड द लास्ट 10 क्वेश्चंस वर टू कैलकुलेटिव एंड टू माइंड स्ट्रगलिंग दैट I got puzzled. एक बच्चा पूछ रहा है कि सर ज्योमेट्री मेंशुरेशन का टफनेस कितनी थी, एडवांस इजी थी या अलजेब्रा अरिथमेटिक इजी थी?
कैलकुलेटिव बीच बीच में सभी था, जैसे ऐसा नहीं था मेंसुरेशन में पूरा ही कैलकुलेटिव है, कुछ चीज़ें बहुत आसान थी, जैसे कुछ में रेशोज दिए हुए थे, लाइक रेडियस का रेशो दिया है, वॉल्यूम का रेशो दिया, हाइट का रेशो, कुछ क्वेश्चंस कंजर्वेटिव पैटर्न पे थे, पर जो अलग थे वो कैलकुलेटिव थे, मतलब आप अपनी स्पीड अगर आपकी अच्छी है यू कैन अटेम्प्ट वेल। ओके, सो इंग्लिश वाले बच्चों के लिए क्या कहना चाहोगे? SICI कैसा था? SICI इस बार क्वेश्चन नहीं थे, SICI का आई हैवंट अटेम्प्टेड और ठीक था, जो भी था एवरेज था, इतना हार्ड। ओके, सो मतलब जितना आपने किया उसमें से आप ये कह रहे हो, सो बेसिकली यू आर ट्राइंग टू से कि जितने क्वेश्चंस आपके आए हैं उसमें से शुरू के या एंड के, जहाँ से भी स्टूडेंट या एस्पिरेंट शुरू करता है वो थोड़े से मुश्किल क्वेश्चन इस तरह से डाल रखे हैं जो कि अनडूएबल या समवट अनडूएबल हैं, जिसमें से आपका मेंटल सेटअप बिगड़ सकता है, तो बजाय कि आप क्वेश्चन नंबर 11, 12 से अपनी स्टार्टिंग शुरू करें ताकि स्ट्रैटेजिकली आप थोड़ा सा बच सकें। ओके, माइंड को काम रखें। सो मेरे ख्याल से 2017 वाला तो लेवल नहीं है, 2017-2018 से हार्ड, पिछले वाले से हार्ड है। अच्छा, आपका कहना है पिछले वाले से हार्ड है। ओके, मुझे पर्सनली लगा। ओके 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 ओके, सो अभी हमारे साथ बहुत सारे बच्चे जुड़े हुए हैं CPO 2019 के, अभी मैं आपको एक दो बच्चों से और भी बातचीत कराता हूं, और कितने लोग यहां पर जुड़े हुए हैं उन्हीं लोगों के साथ बातचीत करते हैं और कुछ और भी बच्चों से बातचीत करते हैं कि अटेम्प ऑफ लेवल ऑफ क्वेश्चन के अंदर जो शुरू के 10 क्वेश्चन और आखिरी के 10 क्वेश्चन हैं वो थोड़े से इस तरीके से अरेंज कर रखे हैं, और आप थोड़ा सा जुड़े रहिए ताकि हम पता लग सके कि किस तरह के एग्ज़ाम हैं, किस तरह के पेपर हैं। आपका भी एग्ज़ाम हुआ है? एक रिव्यू दे पाएंगे कैसा सा पेपर आया? थोड़ा सा पेपर मत। What is your name? सौरभ। सौरभ कहाँ से आना हुआ? जी मैं कुशार यूपी साइड से। यूपी, हाँ जी। पेपर का मैथ्स का लेवल कैसा था? इजी था। कितने क्वेश्चन अटैम्प्ट किया आपने? 85। पिछली बार जो 2017 और 2018 के जो पेपर आए थे, 18 के जो 11 और 12 में आए थे ना, हाँ वो लेवल था। अच्छा, 13 वाला तो हार्ड था पिछले, हाँ 11 और 12 वाले लेवल। उनके कंपैरिजन में आज का पेपर कैसा लगा? आज क्योंकि 11 और 12 का हमें पता था कि कैसा है, हाँ तो फिर वो इजी बन जाता है और इजी था। तो अगले जो कल और 18 तारीख को जिसका पेपर है उसके लिए कोई एक एडवाइस देना चाहें? अब अगर ऐसा ही पेपर आता है तो फिर तो बस अपनी कैलकुलेशन पे फोकस रखो और जो तुमने फॉर्मूले वगैरह जो है उनको रिवाइज करते रहो अगेन एंड अगेन। आपने अगर कोई भी मॉक टेस्ट भी दिए थे ऑनलाइन? SSC ट्यूब दिए थे, तो SSC ट्यूब का कितना आपको पार्टिसिपेट लगा? SSC ट्यूब बिल्कुल एग्जैक्ट वही लेवल था जो अभी आए थे ना एक दो हफ्ते पहले, ये SSC ट्यूब का जो लेवल था 160 इस लेवल में, 160 वाला इसी लेवल पे था। बहुत अच्छे। अच्छा, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के क्वेश्चन आए हैं क्या? कोऑर्डिनेट के आए थे। अच्छा, और बच्चा पूछ रहा है एक कमेंट में, उसका कल पेपर भी है, कि सर ज्योमेट्री का ट्रेडिशनल क्वेश्चन आ रहे हैं या कुछ नए क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं? नया नहीं है। और एक और क्वेश्चन पूछ रहे हैं, अरिथमेटिक ज़्यादा है या एडवांस? अरिथमेटिक और एडवांस ईजी है अगर आपको ढंग से याद है फॉर्मूला। ट्रिग्नोमेट्री का लेवल बस थोड़ा कैलकुलेटिव टाइप था, मतलब sec थीटा cosec थीटा बहुत लंबा करके उसे सारे को सॉल्व। अच्छा, रिसेंटली वन ऑफ द एस्पिरेंट्स हैज जस्ट सेड कि सर CI और SI थोड़ा सा कैलकुलेटिव था। हाँ, वो मतलब वही कैलकुलेटिव, पहले परसेंट वगैरह निकाल लो कि अच्छा उसके दो तीन वेज के साथ जाना। ओके ओके ओके। अच्छा, ज्योमेट्री में डायग्राम दिए थे या खुद से बनाना था? नहीं दिए नहीं थे, मतलब बनाना, हाँ पहले आपको पूरा फिगर आउट बनाना था, मतलब फिर आपको बता दिया कि कोर्ड वगैरह ये है और एंगल निकालना था, ज़्यादा कुछ था। ओके, चलिए। सो आप कितना एक्सपेक्ट कर रहे हैं आज? 160 प्लस मुझे चाहिए चाहिए। और प्रीमियम आपका कितना है? मेरा प्रीमियम 165। बहुत अच्छे, तो इंस्पेक्टर लगने वाले हो फिर अगर भगवान की दुआ रही। आप मेरे से एक डिस्क्रिप्टिव की कॉपी ले लेना, मैं साहिल मित्तल डॉक्टर वॉकैब हूँ, SSC ट्यूब पर आपने देखा भी होगा मुझे, देखा? नहीं, मतलब मैंने SSC ट्यूब के बस टेस्ट। अच्छा चलो, मैं आपको डिस्क्रिप्टिव के एक नोट्स भी दे दूंगा। ठीक है, थैंक यू सो मच। और किसी ने भी पेपर दिया? DI का बता दो दोस्त।
प्रिज्म का क्वेश्चन आया था? हाँ, प्रिज्म का भी आया था। कोई क्वेश्चन याद हो, कोई भी क्वेश्चन याद हो? इसमें हेक्सागन था एक वाले में, और एक में था स्क्वायर, और लेंथ भी दे रखी थी और साइड वगैरह भी दे रखी थी, और डायरेक्ट वॉल्यूम पूछा। और कोई एक आधा क्वेश्चन ध्यान हो बच्चों की कल का, तो कोई पेपर, मतलब कोई भी एक एसएससी ट्यूब के किसी ने एग्जाम मतलब दिए है ना, ये वो वीकली वाले, तो उसे कोई संडे वाले। अच्छा, बहुत बढ़िया, ये तो सोने पे सुहागा हो गया। सो यहाँ पर तो बच्चों का एक ही मानना है कि कह रहे हैं कि भाई आपने अगर पेपर दे रखे हैं, मॉक टेस्ट दे रखे हैं संडे वाले, तो आपने बढ़िया से कर रखे होंगे, और अब आपकी खोजबीन जारी हो जाएगी कि आपको किस तरह के क्वेश्चंस करने हैं और कैसे कैसे करने हैं। तमाम स्टूडेंट्स अब अपने रिफ्रेशमेंट के दौर पर आ गए हैं, नए टाइप के क्वेश्चन और क्या हैं, कैसे हैं, वो भी जानने की कोशिश करते हैं। अभी हम देखते हैं कौन कौन से लोग हैं यहाँ पर। नंबर सिस्टम, चलिए नंबर सिस्टम पूछ रहे हैं, नए टाइप के क्वेश्चन पूछ रहे हैं। चलिए सारे लोगों से बातचीत करते हैं। Have you just taken the exam? Yes. Okay. Can you please give me 2 minutes? Okay. Have you just taken the exam? No, sir. No? No, Abhi dena hai. Abhi deke nahi aaye. Nahi, abhi dena hai. सो बच्चों का पेपर का लेवल बता देता है कि वो कितना बजाएगा कितना नहीं। सैनिटाइज द माइक बिफोर गिविंग टू अनदर एस्पिरेंट। ओ माई गॉड। चलिए सो बहुत सारे बच्चों का पेपर ठीक ठाक भी हुआ है, कुछ का ख़राब भी हुआ है, और मेरे ख्याल से इसके ऊपर हम थोड़ी देर के बाद लाइव आपके साथ फिर से करते हैं एक कम्युलेटिव इफेक्ट के साथ। किसी को हल्का खांसी जुकाम होने पे आइसोलेशन लैब में बिठा रहे हैं क्या? शूज़ पहन के जा सकते हैं या चप्पल ही पहननी होगी? भाई देखो, शूज़ पहन के जाओगे ना तो 2-3 बार तुम्हारी जुराबें निकलवा के वो चेकिंग करेंगे, और जब चेकिंग करेंगे तो दिक्कत ये होगी, तुम्हें ही थोड़ी सी परेशानी होगी, बार बार पैरों में धूल लगेगी, फिर से पहननी पड़ेगी, फिर से तुम्हें थोड़ा सा लेट लतीफ़ी का सामना करना पड़ेगा। किसी ऐसे बच्चे से पूछो जिसने मेंस दिया हो। भाई सारे बच्चे खाने पीने के लिए इधर उधर निकल गए। हाँ, और अपने वाले जो बालक थे ना, वो पता नहीं गाड़ी में बैठ के कहाँ चला गया, क्योंकि मैं भी थोड़ा सा दूर आ गया हूँ सेंटर से, यहाँ जैमर वगैरह भी लगे हुए हैं, नेट की समस्या आ रही है। चलिए बने रहिए। इजी एंड कैलकुलेटिव बता रहे हैं, देखो बच्चे तो पिछले बार से कंपैरेटिवली इजी है, लेकिन कैलकुलेटिव जस का तस बना हुआ है। बाबू जी दियो ना, कान में लगा दो, खाली खाली बोल दो, फोटो नहीं दे रहा मैं। हाउ वॉज द पेपर, थोड़ा सा लेवल बता दो। कोई नहीं देख रहा? अच्छा अच्छा ओके ओके। हाँ, आपका नाम? ओके, कैसा रहा पेपर आपका? ओके, कैसे टाइप के क्वेश्चन थे? क्या पिछले साल से इजी था? इजी था, कैलकुलेटिव था वो पेपर। तो कितने क्वेश्चन आपके अटेम्प्ट हुए लगभग?
अच्छा अच्छा क्लियर है, अच्छा अच्छा गुड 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 गुड। चलिए सो एक ही बात कही जा रही है कि पेपर का लेवल पिछली बार से आसान है और कम से कम आप लोग डुएबल इतना है कि आप कर पाएंगे। तो मिक्स रिव्यू है, जो बच्चा ठीक ठाक कर रहा है, पता नहीं लॉकडाउन इतना बड़ा 6 महीने चला, इतनी सारी तैयारी भी की बच्चों ने और उसके बाद भी एक लेवल के ऊपर यही बात कही जा रही है, वॉइस इज़ नॉट कमिंग। हेलो हेलो हेलो, आवाज़ आ रही है? हेलो हेलो हेलो, आवाज़ आ रही है भाई?